गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स ऑफ क्लास सेवन. टुडे वी आर गोइंग टू डू द एक्सरसाइज ऑफ लेसन टू. इन द पास्ट वीडियो आई हैव टॉट यू द कंप्लीट स्टोरी ऑफ लेसन टू. नाउ we will start the exercise. Exercise number 1 is the answer the following questions. The first question is, what are the speciality of ugly animals according to Nigel Marwan? The answer is, according to Nigel Marwan, the speciality of ugly animals is the oddities make them more attractive to the opposite sex. Question number 2. Why are vultures supposed to be one of the ugliest world? Answer is, the vultures is one of the ugliest birds because of featherless head, craggy beaks and ugly fold of skin. Question number 3, which animal's lumps act as shock absorbers during battles? Answer is, warthogs. Answer is, warthogs. Lumps act as shock absorbers during battles. Question number 4. What are the features of world's fastest eaters? Question is, what are the features of world's fastest eaters? Answer is, the feature of world's fastest eaters is its snout, which has a ring of 22 tentacles, which has super sensitive. It has sensitive touch. Next question is, how a Bajtet's frog different from a normal frog? The difference of Bajtet frog is that Bajtet frog has loose wet skin to absorb traces of oxygen from dwindling pool. Now you have also see all the question answer in your screen. And second question is, fill in the blanks. You have 5, fill in the blanks. You have to fill up the blanks from the textbook story. Now, 1, I am doing for you. 1, Dash is one of the oddest looking amphibians in the world. The animal is Bajtet frog. Bajtet's frog. इस तरीके से remaining fill in the blanks भी आपको पढ़ करके अपने आप भरने हैं. Now come to the next page. Now come on the next page.
You are seeing the next page on your screen. Question number C, tick the correct option. It's a multiple choice question. You have a question along with four options. You have to choose one correct answer. Like, the star-nosed moles have the most sensitive sense of. Four option is sight, B, smell, C, touch, D, hear. So as you already read that star-nosed moles have the most sensitive sense of touch. So answer is touch. C, touch. In the same way, you have to choose the correct answer from remaining questions. After then, we will read language forum. It's an ये grammar का part है और इसमें हम आज लोग objective case के बारे में पढ़ेंगे. Actually, objective case क्या होता है? First of all, आपको ये समझना ज़रूरी है कि ऑब्जेक्टिव केस का मतलब क्या है. किसी भी सेंटेंस में जब भी आप सेंटेंस फ्रेमिंग करते हैं, आप ध्यान रखेंगे या आप पढ़ते हैं, सेंटेंस में जब ऑब्जेक्ट को किसी भी सब्जेक्ट में ऑब्जेक्ट नाउन को ऑब्जेक्ट की जगह यूज किया जाता है, जब हम किसी भी सेंटेंस में नाउन एज ए ऑब्जेक्ट यूज करते हैं, उस केस में उसे ऑब्जेक्टिव केस कहा जाता है. व्हेन ए नाउन इन अ सेंटेंस यूज्ड एज द ऑब्जेक्ट ऑफ ए वर्ब, वी से इट इज इन द ऑब्जेक्टिव केस. नाउ हियर इज एन एग्जाम्पल. Manish is flying a kite. Now, in this sentence, Manish is subject, flying is verb, kite is object. But kite is also noun. And here, noun is used as object. क्योंकि object क्या होता है? Object वो चीज है जिस पर वर्क या एक्शन हुआ है, जिस पर कोई काम हो रहा है. यहाँ काम क्या हो रहा है? उड़ाया जा रहा है. क्या उड़ाया जा रहा है? पतंग उड़ाई जा रही है. तो पतंग ऑब्जेक्ट हो गया, उसको उड़ाना वर्ब हो गया. और कौन उड़ा रहा है? वो सब्जेक्ट हो गया. ऑब्जेक्ट किसी भी सेंटेंस में उस वर्ड को ऑब्जेक्ट बोला जाएगा जिसके ऊपर या जिसके लिए कोई काम किया जा रहा है. That is object. तो आप I think समझ गए होंगे ये ऑब्जेक्टिव केस के बारे में. अब इसी बेस पर नेक्स्ट पेज में आपको क्वेश्चन दिया है. क्वेश्चन नंबर ए, अंडरलाइन द नाउन्स इन द फॉलोइंग सेंटेंसेस दैट आर इन द ऑब्जेक्टिव केस. अब नीचे कुछ सेंटेंसेस दिए हैं जिसमें आपको उस नाउन को अंडरलाइन करना है जिस जो कि एज ए ऑब्जेक्टिव केस यूज हुआ है. नाउ फॉर एग्जांपल, फर्स्ट इज चिल्ड्रन टुक पार्ट इन द रेस. चिल्ड्रन टुक पार्ट इन द रेस. तो यहां Children is subject, took part is verb and race is object. But race is also noun. So answer is race. क्योंकि बच्चे part ले रहे हैं किसके लिए? Race के लिए, दौड़ के लिए. तो here race is objective case. In the same way you have to do the remaining. Next question is B. Make sentences by keeping the following nouns as object. You have given 6 words. You have to make sentences by keeping this word
एज ऑब्जेक्ट। आपको क्या करना है, नीचे दिए गए छह शब्दों से सेंटेंस बनाना है और उसमें इस शब्द को जो नीचे दिया गया है उस शब्द को ऑब्जेक्ट के तौर पर यूज करना है, यानी कि ऑब्जेक्टिव केस के तौर पर छह सेंटेंस बनाने हैं। तो ये आप खुद से करेंगे। नाउ कम इन द नेक्स्ट पेज, यू हैव सम फोटोज ऑफ रेयर मैरीन एनिमल्स, यू हैव टू राइट डाउन इन द ब्लैंक्स ऑफ देयर नेम्स एंड ऑल्सो फ्रॉम अदर वर्ड्स। तो यू हैव टू 10 ब्लैंक्स, इस 10 ब्लैंक्स में 10 समुद्री जीवों के नाम लिखने हैं जो कि बहुत ही रेयर केसेस में पाए जाते हैं, जिनकी गिनती धीरे धीरे कम होती जा रही है, जो अब एंडेंजर्ड की तरफ विलुप्त होने की कगार पर है। ऐसे 10 समुद्री जीवों के नाम लिखने हैं, वो आप खुद से लिखेंगे। नेक्स्ट इज यू हैव ए पैराग्राफ, इस पैराग्राफ को पढ़िए, समझिए और दिए हुए क्वेश्चंस का आंसर लिखिए। एक्चुअली ये पैराग्राफ क्या है मैं पढ़ता हूँ, आप लोग एक बार सुनेंगे। प्लांट्स डू नॉट ईट, सो व्हाई डू सम प्लांट्स कैच इंसेक्ट्स, ऑल प्लांट्स नीड ए साल्ट कॉल्ड नाइट्रेट, व्हाइल मोस्ट ऑफ द प्लांट्स फुलफिल देयर रिक्वायरमेंट ऑफ नाइट्रेट फ्रॉम द ग्राउंड, देयर आर सम प्लांट्स व्हिच हैव टू रिसोर्ट टू अदर मीन्स, दीज आर मोस्टली प्लांट्स ग्रोइंग इन स्वैम्पी एरियाज वेयर देयर इज नॉट मच नाइट्रेट, दीज प्लांट्स ट्रैप एंड डाइजेस्ट सम स्मॉल इंसेक्ट टू गेट देयर सप्लाई ऑफ नाइट्रेट, इंसेक्ट ईटिंग प्लांट्स हैव डिफरेंट मैकेनिज्म फॉर कैचिंग इंसेक्ट, द सनड्यू हैज लीव्स कवर्ड विथ लिटिल हेयर, ईच हैविंग ए ड्रॉप ऑफ स्टिकी लिक्विड एट इट्स एंड, दिस लिक्विड ग्लिस्टेंस इन द सनलाइट एंड अट्रैक्ट्स इंसेक्ट, एज सुन एज एन इंसेक्ट टचेज द हेयर इट गेट्स स्टक फास्ट टू द लीफ, ए जूस ओजेज आउट ऑफ द लीफ एंड डाइजेस्ट द इंसेक्ट, वीनस फ्लाई ट्रैप इज अ प्लांट विच इज जस्ट लाइक ए ट्रैप, ईच लीफ हैज टू हिंग पार्ट्स विथ लॉन्ग हेयर ऑन द एज, वेन एन इंसेक्ट टच द हेयर द टू पार्ट्स क्विकली स्नैप शट एंड द इंसेक्ट इज ट्रैप्ड, द पीचर प्लांट ड्राउन्स इंसेक्ट विद इन इट सेल्फ, इट हैज ए लॉन्ग बेस शेप्ड लीफ विथ अ पॉकेट एट द बॉटम फील्ड विथ स्वीट स्मेलिंग नेक्टर, वेन एन इंसेक्ट क्रॉल्स इन टू द लीफ टू सक नेक्टर इट स्लिप्स downwards, it falls into the liquid at the bottom and drowns, the salt from the insect is absorbed by the plant. This is regarding a plant which catch the insects. उस तरीके की पौधों और पेड़ों के बारे में इसमें बताया गया है जो कीड़े मकोड़ों को खाते हैं, कीड़े मकोड़ों को पकड़ के उनका शिकार कर लेते हैं, खा जाते हैं। तो ऐसे कौन से प्लांट हैं जिनको कीड़े मकोड़ों की ज़रूरत पड़ती है और क्यों पड़ती है? एक्चुअली प्लांट्स को साल्ट की ज़रूरत पड़ती है, नमक की ज़रूरत पड़ती है, जिसको कि नाइट्रेट कहा जाता है। और कुछ हमारे ऐसे स्वैम्पी एरियाज हैं, स्वैम्पी एरियाज में दलदल वाले क्षेत्र जिसमें कि ये नाइट्रेट्स प्लांट्स को नहीं मिल पाता है, उनका जड़ों में उस ज़मीन में नाइट्रेट की कमी होती है। इस कंडीशन में वहाँ जो प्लांट्स होते हैं उनको मजबूरी में इंसेक्ट्स को ईटिंग करना पड़ता है, खाना पड़ता है और उसकी उनसे अपनी नाइट्रेट की कमी को पूरा करते हैं। और इसका जो मैकेनिज्म है वो अलग अलग तरीके का है, किस तरीके के जो प्लांट्स हैं वो किस तरीके से कीड़ों को अट्रैक्ट करते हैं, ये अलग अलग टाइप का इसमें दिया हुआ है। पीचर प्लांट्स में एक लीफ के लास्ट में पॉकेट टाइप का होता है, उसमें कुछ खुशबूदार स्मेल्ड लिक्विड होता है, वो जो भी कीड़ा मकोड़ा पौधे पर चढ़ता है पत्ती पर जाता है, फिसल कर उसमें गिर जाता है और वो उसे ऑब्जर्व कर लेता है उस इंसेक्ट को इस तरीके से। तो नीचे आपको कुछ ट्रू एंड फॉल्स दिए हैं, कुछ क्वेश्चन आंसर दिए हैं, तो यू हैव टू राइट बाय योर ओन। थैंक यू।